तो दोस्तों जैसा कि फिर से आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल आर्म क्रिएटिविटी में। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं फिर से हमारे पास एक ये जो होम थिएटर सिस्टम है, देख सकते हैं आप, ये हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये क्या क्या खराबी है इसमें और मैं इसे कैसे ठीक करूँगा। तो दोस्तों पहले इसकी कंडीशन देख लीजिए और फिर उसके बाद देखिए ये जो बोर्ड है ये देखिए। और जैसे ही मैं इसे बोर्ड में लगाता हूँ मैं दिखाता हूँ इसमें से आवाज़ किस टाइप का साउंड आ रहा है। देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, पहले मैं इसके वायर दिखाता हूँ। और इसमें दोस्तों थोड़े वायर थे जो कि सिग्नल के वायर होते हैं जो LGR के, वो देखिए ये जो ग्राहक ने मेरे को एक कार्ड मतलब इसी में कार्ड था जो मतलब ग्राहक किसी के पास लेके गया, तो उसने इसमें पहली जुगाड़पंती जो कर रखी थी हम उसे ही ठीक करेंगे। वैसे देखेंगे इसमें क्या क्या खराबी है और क्या नहीं है वो सब देखेंगे आगे। चलिए पहले मैं आपको इसे ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए पहले इसकी जो ये देखिए ये जो 3 वायर देख सकते हैं आप, ये इसके ऑक्स के LGR है, ठीक है। इसे बाहर इस साइड निकाल लेते हैं और फिर उसके बाद इसे अंदर ढकते हैं और फिर इसे बोर्ड में लगाने के लिए हम दूसरे बोर्ड का उपयोग करेंगे क्योंकि हमारा बोर्ड छोटा पड़ रहा है। दोस्तों देखिए हम इसे बोर्ड में लगाते हैं, ये देखिए और फिर देखिए ये देखिए साउंड देखिए दोस्तों। ये मतलब होम थिएटर ओके तो है बट, और इसमें देखा था मैं मतलब जो एक कार्ड था ना इसमें जो ये कार्ड है इसकी दिक्कत है, ठीक है। ये कार्ड हमारा ये ना कार्ड फूक चुका है, ठीक है। तो हम बस वही कार्ड की रिपेयरिंग करेंगे। और देखिए जो यहाँ पे जो इसके देख सकते हैं आप, ये जो वोल्टेज की यानी 5 वोल्ट वोल्टेज या फिर कितनी वोल्टेज आ रही है हमें पता नहीं। यहाँ पे मल्टीमीटर चेक करके देखेंगे ये कि कितनी वोल्टेज आ रही है। तो मल्टीमीटर को हम सेट करेंगे पहले 20 के रेंज। देखिए दोस्तों हम मल्टीमीटर ले लेंगे और उसे 20 पे चेक करेंगे, ठीक है। 20 वोल्टेज पे लगा लिया है और फिर उसके बाद इन वायरों को पकड़ेंगे। वह पता नहीं कितनी वोल्टेज आ रही है इसमें, ठीक है। मैं चेक करके दिखाता हूँ आपको दोस्तों। 5 वोल्ट आनी चाहिए। ये दोस्तों देखिए 15 पॉइंट, देखिए मैं 200 पे चेक करता हूँ इसे, देखिए 16 पॉइंट कुछ वोल्टेज आ रही है इसमें, यानी दोस्तों यहाँ पे फॉल्ट था। तो दोस्तों जो मेरा ग्राहक है उसने पता क्या करा था, उसने कुछ अपने खुद ही कलाकारी करी थी। उसने जो है 16 पॉइंट कुछ वोल्टेज आ रही है ना उसने डायरेक्ट यहाँ पे दे दी थी, जिस कारण ये हमारा जो कार्ड है ना ये फूक चुका है, ठीक है दोस्तों। 7805 को यहाँ पे उपयोग करना था बट उसने उपयोग नहीं करा, ठीक है। हम फिर इसे ठीक करेंगे और ये मैं ग्राहक को बताऊंगा कि भाई साहब नया कार्ड लाना पड़ेगा जब आपका ठीक हो सकता है। देखते हैं ग्राहक ठीक करवाएगा नहीं करवाएगा, पहले उसे बता देते हैं हम।